जगदलपुर जिले में बीती रात से लगातार हो रही भारी बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। बारिश के कारण जिला मुख्यालय का दक्षिण बस्तर के जिला से संपर्क पूरी तरह टूट गया है। राष्ट्रीय राजमार्गों पर पानी भर जाने से यातायात पूरी तरह बाधित हो गया है। भारी वाहनों और बसों की लंबी कतारें जगह जगह फंसी हुई है। जिला मुख्यालय से दंतेवाड़ा, सुकमा और बीजापुर जाने वाले मार्ग बंद पड़े हैं। इसी के साथ शहर और आसपास के कई इलाकों में जल भराव की स्थिति बन गई है। लोगों को आवाजाही में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। प्रशासन ने लोगों से अपील की है कि वो अनावश्यक रूप से यात्रा ना करें और सुरक्षित स्थानों पर रहे। राहत और बचाव टीमों को सतर्क कर दिया गया है।